तो आज थी हमारी लेडीज़ किटी पार्टी। मॉकटेल्स चेयर अप करने के बाद हमने पार्टी स्टार्ट की। किटी रेखा जी की निकली थी तो सब ने मिलकर उन्हें पैसे दिए। हमारी लेडीज़ किटी पार्टी में पॉम पॉम टॉप और वाइट जीन्स ड्रेस कोड था। सब ने मिलकर ड्रेस कोड को मेंटेन किया। सब बड़े अच्छे लग रहे थे। जो गेम में जीते थे उन्होंने सब ने प्राइज़ लिया ताकि हमारा नंबर भी आएगा कभी नेक्स्ट किटी में। यही सोच के हम भी बहुत खुश हुए। अब निकल पड़े।